हेलो गाइस एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। जैसा कि आप जानते हैं कि मैं पटना से वापस रांची आ गई थी और फिर कुछ देर आराम करने के बाद मुझे घर पे निकलना था। मेरा भाई मेरे साथ नहीं जाएगा क्योंकि उसके एग्जाम्स चल रहे हैं, तो मैं फिर से घर अकेले ही जा रही हूँ। घर जाने के लिए भी मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ क्योंकि मैं बहुत दिनों से घर नहीं गई, तो मुझे मैगी से मिलने का और लुलू से भी मिलने का बहुत ज़्यादा मन हो रहा था और फाइनली मैं उनसे मिल सकती हूँ। मैं घर पहुँच के मैंने जैसे ही गेट खोला तो उन्होंने मेरा बैठ कर ही इंतज़ार कर रहे थे क्योंकि उन्होंने ऊपर से ही देख लिया था गेट से मैं एंटर कर रही थी, जो दोनों बेड पर बैठे हुए थे। जैसे ही मैंने गेट खोला फिर मैगी ने मुझे प्यारी प्यारी भी किया। फिर कुछ देर तक मैगी और लुलू के साथ खेलने के बाद मैं फ़्रेश हो गई, थोड़ी देर आराम किया। फिर मैगी के खाने का वक्त हो गया तो मम्मी ने उसे खाना भी दे दिया। फिर हम सब सोने चले गए। डोंट फॉरगेट टू लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक यू।